क्या आप जानते हैं कई बार मछलियां पकड़ने के लिए पानी में बिजली का करंट छोड़ा जाता है। जैसे ही करंट को पानी में छोड़ा जाता है वैसे ही सारी मछलियां पागलों की तरह हवा में उछलने लगती है। दोस्तों, इस तकनीक से मछलियां पकड़ने को इलेक्ट्रोफिशिंग कहा जाता है, जिसमें नाव के ऊपर एक जनरेटर लगा होता है, जिसकी मदद से जैसे ही पानी में बिजली छोड़ी जाती है तो सारी मछलियां बेहोश हो जाती है। फिर मछुआरे जाल की मदद से सारी मछलियों को इकट्ठा करके नाव में भर लेते हैं। अगर इस प्रोसेस को ठीक से किया जाए तो सारी मछलियां थोड़ी देर में होश में आ जाती है, लेकिन पानी में मौजूद बाकी जीवों को नुकसान ना हो इसलिए इस तकनीक पर कई देशों ने बैन लगा रखा है। और तो और ये देखिए दोस्तों, ये एक प्लास्टिक से बनी हुई मछली है जिसका इस्तेमाल लोग बड़ी मछलियों को पकड़ने के लिए करते हैं। सबसे पहले इसको कांटे में फंसाकर पानी में तैराया जाता है और जैसे ही बड़ी मछली इस पर हमला करती है